एवरीवन। क्या आपके घर में भी छोटा सा बेबी है और उसको हर टाइम खांसी जुकाम रहता है, चेस्ट हमेशा कंजेस्टेड रहता है? तो ये वीडियो आप ज़रूर देखना। मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छी इफ़ेक्टिव रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। मेरा बेबी 8 मंथ्स का है और टच वुड आज तक भी उसकी चेस्ट में कंजेशन नहीं हुआ है। जुकाम होता है बट वो कभी इतना बढ़ने ही नहीं देती कि उसकी चेस्ट में कंजेशन हो। सो लिसन टू दिस वेरी केयरफुली। आपको क्या करना है, ऐसे एक पान का पत्ता लेना है, उसके ऊपर गरम किया हुआ सरसों का तेल लगाना है और अपने बेबी की चेस्ट पे इस तरह से रखना है और उसको किसी धागे से या मौली से बांध देना है। सुबह तक आपके बेबी का कंजेशन काफी हद तक कम हो जाएगा। ट्राई दिस एंड यू आर गोइंग टू थैंक मी।